Vlog to Haridwar, Rishikesh to Lahaul. देखो ये तो ऐसा लग रहा है नीलकंठ के जितना वो मतलब पूरा इंक्लाइंड ये रोपवे रोपवे ये है अभी मंदिर से दर्शन करके आ रहे हैं। अरे सभी जन के नहीं है। अब हम लोग मंदिर से वापस जा रहे हैं रिटर्न। हाइट बहुत चढ़ना है। मुंबई अब एक बार इधर से जाना जय प्रसाद धनुष ब्रिज। ओए रुके ये कहूँ आपके पास किधर है आप? तो वहाँ पे लेना ही पड़ेगा ड्रेस बिना। क्या ब्यूटीफुल है और गजब हाउ नाइस। कितना स्नोफॉल हुआ है, बिल्कुल ब्लैंकेट। इतना मुझे लगता है 4-5 फीट से ज़्यादा ठीक है मोटा। ये देखो कितनी हाइट एक टनल आ गया। Wow.